गया। ये कल जो था अंदर में था, ठीक है ना। अब उसको हम लोग 5 फीट नीचे किए हैं, बाहर निकाल दिए हैं, ठीक है ना। और ये देखिए पानी दे रहा है, ठीक है। और कल भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और ये पूरा सामान पड़ा हुआ है हम लोग का, ठीक है ना। हम लोग काम करने के लिए आए हैं। अभी 2 आदमी हम लोग का अंदर में है।